कल्पना कीजिए एक शहर जो आग की लपटों में घिरा हुआ है उसकी सड़कें मलबे से भरी हैं और आसमान धुएं से काला पड़ गया है वोल्गा नदी को देखिए, और मरते हुए सैनिकों की चीखें ठंडी हवा में गूंज रही है यह है स्टेलिन ग्राद एक जमे हुए नरक जहां दो विशाल सेनाएं इतनी हिंसक और क्रूर लड़ाई में टकराई कि इससे राष्ट्रों का भविष्य तय हो गया जमीन कांपती है जब जर्मन टैंक्स आगे बढ़ते हैं उनके स्टील के ट्रैक्स हड्डियों को धूल में मिला देते हैं ऊपर लुफ्टवाफे के बॉम्बर्स आग की बारिश करते हैं घरों को कब्रों में बदल देते हैं नदी के पार सोवियत सैनिक टूटे हुए इमारतों में छिपे हैं उनके राइफल्स ठंड से कांपते हाथों में हैं और उनकी सांसें ठंडी हवा में भाप बनाती है यह सिर्फ युद्ध नहीं है यह अपोकलिप्स है एडोल्फ हिटलर के लिए स्टेलिन उसका जुनून है एक ऐसा पुरस्कार जो उसकी अजेय शक्ति को साबित करेगा जोसेफ स्टालिन के लिए यह एक ऐसा शहर है जो उसके नाम पर है एक ऐसी रेखा जिसे वह गिरने नहीं दे सकता और नहीं देगा दांव पर क्या है सोवियत संघ का अस्तित्व और वर्ल्ड वॉर टू का भविष्य कम संख्या में कम हथियारों के साथ और हार के कगार पर सोवियत विनाश के कगार पर है लेकिन इस बर्बाद शहर की छाया में कुछ हलचल है एक विद्रोह की चिंगारी आशा की एक फुसफुसाहट क्या होगा अगर शिकार शिकारी बन जाए क्या होगा अगर इस खून और बर्फ के कड़ाह में ज्वार का मोड़ आ जाए सांस रोक कर रखिए क्योंकि आप इतिहास के सबसे नाटकीय उलटफेर के साक्षी बनने वाले हैं यह है स्टेलिन जहां साम्राज्य टकराए महानायक पैदा हुए और दुनिया ने सांस रोकी क्या आप उस कहानी के लिए तैयार हैं जिसने सब कुछ बदल दिया स्टेलिनग्राद क्यों मायने रखता था नक्शे पर सिर्फ एक बिंदु नहीं था यह उस युद्ध का धड़कता दिल था जिसने पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया था हिटलर के लिए यह व्यक्तिगत था उसने सोवियत संघ को अपने सबसे बड़े दुश्मन के रूप में देखा एक विशाल जिसे वह कुचलने की कसम खा चुका था वोल्गा नदी पर स्थित एक प्रमुख औद्योगिक केंद्र स्टेलिनग्राद को जीतना सोवियत की सप्लाई लाइंस को काट देगा उनकी युद्ध मशीन को पंगु बना देगा और तेल से भरपूर कॉकेसस का रास्ता खोल देगा इससे भी ज्यादा यह स्टालिन को अपमानित करने का मौका था उसके नाम वाले शहर को राख में मिलाने का हिटलर ने इस दाव में सब कुछ झोंक दिया अपनी सर्वश्रेष्ठ डिविजन्स अपने सबसे घातक हथियार और अपना अटूट घमंड स्टालिन के लिए हार सोचना भी असंभव था स्टैलिन कंक्रीट से ज्यादा था यह सोवियत की दृढ़ता का प्रतीक था क्रेमलिन से सीधे आदेश आए एक कदम भी पीछे नहीं पीछे हटने का मतलब था मौत या तो जर्मन की गोलियों से या सोवियत की फायरिंग स्क्वाड से सैनिकों ने बैनेट से लड़ाई की जब गोला बारूद खत्म हो गया नागरिकों पुरुषों महिलाओं यहां तक कि बच्चों ने खुदाई के लिए फावड़े उठा लिए शहर एक किला बन गया इसके लोग इसके भाग्य से जुड़ गए हर बमबारी से उजड़ी फैक्ट्री हर ढ़हती इमारत एक युद्ध क्षेत्र बन गई जहां युद्ध का परिणाम दांव पर था दुनिया ने सांस रोककर देखा अगर स्टेलिनग्राद गिर गया तो नाजीज पूर्व की ओर बढ़ सकते थे इतने संसाधन हथिया सकते थे कि उनकी युद्ध मशीन सालों तक चलती रहे एलाइस जो अभी भी यूरोप और उत्तरी अफ्रीका में हार से उभर रहे थे शायद कभी ठीक नहीं हो पाते लेकिन अगर सोवियत ने डटे रहे अगर वे किसी तरह ज्वार का मोड़ ला सके तो हिटलर की अजय छवि चखनाचूर हो जाती यह कोई साधारण लड़ाई नहीं थी यह तानाशाहों का द्वंद्व था विचारधाराओं का टकराव मानव सहन शक्ति की परीक्षा उन्नीस के अंत तक स्टेलिनग्राद वर्ल्ड वॉर टू का केंद्र बन चुका था एक पक्ष विजयी होगा दूसरा तबाही का सामना करेगा सवाल था कौन पहले टूटेगा जर्मन का आक्रमण एक अजेय शक्ति जर्मन एडवांस गर्मी उन्नीस गर्मी, 1942. जर्मन की युद्ध मशीन एक अजेय शक्ति थी जिसे रोकना असंभव था पश्चिमी यूरोप को कुचलने और ऑपरेशन बारबरोसा में सोवियत की रक्षा को तोड़ने के बाद हिटलर ने अपनी नजर स्टेलिनग्राद पर डाली उसका प्लान सरल था ब्लिट्स क्रीक, बिजली की तरह तेज युद्ध पानजर डिविजन्स उनके इंजन जानवरों की तरह गरजते हुए रूसी स्टेप्स को फाड़ते हुए आगे बढ़े आग और मौत का निशान छोड़ते हुए उनके ऊपर लुफ्टवाफे ने आसमान पर राज किया उनके स्टूका डाइव बॉम्बर्स चीखते हुए बॉम्ब्स गिराते थे जो स्टेलिन को जलती हुई भट्टी में बदल देते थे अगस्त तक शहर एक कंकाल बन चुका था इसकी फैक्ट्रीज उजड़ी हुई इसके घर टेढ़े मेढ़े खंडहरों में बदल गए सोवियत के रक्षकों के पास कोई मौका नहीं था कम से कम ऐसा लगता था कम संख्या में और कमजोर वे ब्लॉक दर ब्लॉक पीछे हटे उनके जूते खून और कीचड़ में फिसलते हुए जर्मन के स्नाइपर्स खंडहरों में बैठे थे जो भी हिलता उसे मार गिराते आर्टिलरी के हमलों ने जमीन को हिला दिया इमारतों को सैनिकों और नागरिकों के ऊपर गिरा दिया सितंबर तक नाजीज ने सोवियत को वोल्गा के किनारे तक खदेड़ दिया जो कुल जीत से सिर्फ 200 यार्ड्स दूर थे नदी के पार री इंतजार कर रहे थे लेकिन जर्मन के प्लेन्स ने हर नाव को मार गिराया जो पार करने की कोशिश करती पानी मृतकों के खून से लाल हो गया शहर के अंदर अराजकता थी सोवियत के कमांडर क्रैकलिंग रेडियोस पर आदेश चिल्लाते थे जबकि शेल्स उनके चारों ओर फटते थे सैनिक कमरे दर कमरे मंजिल दर मंजिल लड़ते थे जिसे राटन क्रीग, चूहों का युद्ध कहा गया एक ही फैक्ट्री एक दिन में दर्जनों बार हाथ बदलती हर हमला पिछले से ज्यादा खूनी जर्मन अथक थे उनका आत्मविश्वास अटूट स्टेलिनग्राद सर्दियों तक गिर जाएगा सिक्स आर्मी के कमांडर जनरल फ्रीदरिज पॉलस ने दावा किया हिटलर सहमत था अपने विजय का सपना देखते हुए सोवियत घिरे हुए थे उनकी पीठ बर्फीली नदी से सटी थी उनकी आशा हर गुजरते घंटे के साथ मिटती जा रही थी क्या यह अंत था क्या कुछ भी जर्मन के ज्वार को रोक सकता था जवाब आने वाला था और यह दुनिया को हिला देगा सोवियत की दृढ़ता खंडहरों में नायक सोवियत रेजिलियंस हीरोज इन द रबल जब सब कुछ खोया हुआ लग रहा था स्टेलिनग्राद के खंडहरों में कुछ असाधारण हुआ सोवियत नहीं टूटे झुके फिर ऐसी क्रूरता से लड़े जो तर्क को चुनौती देती थी फैक्ट्रीज और अपार्टमेंट ब्लॉक्स के कंकालों में साधारण पुरुष और महिलाएं महानायक बन गए वासिली वासी को लीजिए एक चरवाहा जो स्नाइपर बना जिसकी राइफल ने 200 से ज्यादा जर्मन की जाने ली खंडहरों में छिपकर उसने शिकार को कला में बदल दिया उसकी हर गोली विद्रोह की चिंगारी उसकी हत्याओं की कहानियां जंगल की आग की तरह फैली उन सैनिकों का हौसला बढ़ाते हुए जो आशा को भूल चुके थे यह सिर्फ शूटर्स नहीं थे नागरिकों ने भी लड़ाई में हिस्सा लिया जो कुछ भी मिला उससे फावड़े मोलोटॉफ कॉकटेल्स यहां तक कि रसोई के चाकू तानिया चरनोवा जैसी महिलाएं एक किशोरी पार्टीजन सीवर्स के माध्यम से रेंगती हुई जर्मन टैंक्स के नीचे बॉम्ब्स लगाती थीं बच्चे गनफायर के बीच संदेश लेकर दौड़ते ऐसी बहादुरी से गोलियों को चकमा देते कि दुश्मन शर्मसार हो जाता शहर खुद एक हथियार बन गया इसका मुड़ा हुआ स्टील और टेढ़े मेढ़े खंडहर जर्मन के एडवांसेस को निगल जाते उनके टैंक्स को फंसाते और उनकी इन्फेंट्री को एम्बुशेस के लिए उजागर करते सोवियत के सैनिकों ने भी अपनी आग पाई वोल्गा के पार कोई जमीन नहीं है उनका रैलियंग क्राय बन गया एक वचन कि वे हर इंच को बचाएंगे या मर जाएंगे वे सब जीरो ठंड में लड़े उनकी उंगलियां सुन्न उनके यूनिफॉर्म्स फटे हुए उनके पेट खाली फिर भी वे डटे रहे एक इमारत पावलोव्स हाउस एक किला बन गई जहां मुट्ठी भर आदमियों ने अठतावर दिनों तक जर्मन के हमलों को रोका हर जीत चाहे कितनी भी छोटी एक बढ़ते विश्वास को ईंधन देती वे इसे जीवित रह सकते हैं वे इसे जीत सकते हैं सर्दी आ गई क्रूर और अक्षम्य वोलगा जम गया सप्लाईज के लिए एक लाइफ लाइन लेकिन जर्मन की आर्टिलरी के तहत एक डेथ ट्रैप फिर भी सोवियत ने सहन किया मॉस्को में जनरल जॉर्जी जुकोव ने उनकी दृढ़ता देखी और एक ऐसा साहसिक इतना जोखिम भरा प्लान बनाया कि यह या तो स्टेलिनग्राद को बचा सकता था या उन्हें बर्बाद कर सकता था मंच तैयार था शिकारी अब शिकार बनने वाले थे लेकिन कैसे जवाब बर्फ से ढके स्टेप्स में छिपा था हमला करने के लिए इंतजार कर रहा था मोड़ ऑपरेशन यूरेनस ऑपरेशन यूरेनस। 19 नवंबर उन्नीस हवा स्टेप्स पर चीख रही थी बर्फ और बदले की उम्मीद लिए महीनों से जर्मन ने स्टेलिनग्राद को कुचला था यह मानते हुए कि जीत उनकी है वे गलत थे जब पॉलिस शहर पर फिक्सेटेड था जुकॉफ चुपचाप प्लानिंग कर रहा था जर्मन लाइंस के पार एक मिलियन मैन आर्मी इकट्ठा कर रहा था ऑपरेशन यूरेनस इसका नाम था एक साहसिक काउंटर ऑफेंसिव सिक्सथ आर्मी को फंसाने और हिटलर की जीत को नाइटमेयर में बदलने के लिए भोर में जमीन फट पड़ी सोवियत की आर्टिलरी गर्जी एक थंडरस बराज जो आसमान को रोशन कर देता था और सन्नाटे को तोड़ देता था फिर आए टैंक्स टी थर्टी फोर्स उनके इंजन गरजते हुए उत्तर और दक्षिण से उमड़ पड़े उनके पीछे इन्फेंट्री मार्च कर रही थी उनके बैनेट्स धुंधली रोशनी में चमक रहे थे उनके चेहरे महीनों की हार से कठोर जर्मन पतले और ओवर कॉन्फिडेंट इसे आते नहीं देख पाए उनके फ्लैंक्स कमजोर रोमेनियन और इटालियन एलाइज द्वारा संरक्षित हमले के तहत टूट गए घंटों में सोवियत के पिंसर्स बंद हो गए तीन सौ हजार एक्सिस सैनिकों को मौत के घेरे में फंसा लिया स्टेलिन के अंदर फंसे हुए जर्मन हिल गए उनकी सप्लाई लाइंस टूट गईं, उनके एयरफील्ड्स गिर गए लुफ्ट वाफे के प्लेन्स नेहराजु कॉम्प्लेक्स खाना और एमो गिराने की कोशिश की लेकिन सोवियत की एंटी एयरक्राफ्ट गन्स ने उन्हें आसमान से मार गिराया शिकारी अब शिकार बन गए उनका घमंड पैनिक में बदल गया पॉलस ने हिटलर को रेडियो किया पीछे हटने की भीख मांगते हुए फ्यूर का जवाब आखिरी सैनिक तक लड़ो पीछे हटना ट्रीजन था सरेंडर असंभव सिक्स आर्मी ने खोद बैठ गई उन खंडहरों को पकड़कर जिन्हें उन्होंने इतनी मेहनत से जीता था घेरे के बाहर सोवियत ने फंदा कस दिया ब्लिजर्ड्स उग्र हो गए टैंक्स और आदमियों को स्नोड्रिफ्ट में दफन कर दिया भूखमरी शुरू हो गई जर्मन सैनिकों ने अपने घोड़ों को खाया फिर अपने जूतों को फिर कुछ नहीं फ्रॉस्ट बाइट ने उंगलियां और पैर की उंगलियां छीन ली बीमारी जंगल की आग की तरह फैली फिर भी सोवियत आगे बढ़े उनका मोमेंटम अजय दिसंबर के अंत तक जाल सील हो गया सवाल यह नहीं था कि जर्मन गिरेंगे या नहीं बल्कि कब और किस कीमत पर ज्वार का मोड़ आ चुका था लेकिन अंतिम प्रहार अभी बाकी था क्या सोवियत जो उन्होंने शुरू किया था उसे खत्म कर पाएंगे या हिटलर की पागलपन इस नाइटमेयर को और गहरा कर देगा जर्मन का आत्मसमर्पण दिग्गजों का पतन द जर्मन सरेंडर द फॉल ऑफ जायंट्स जनवरी उन्नीस जर्मन की सिक्स आर्मी खुद का भूत थी भूखी ठंडी टूटी हुई बर्फ ने स्टेलिन के खंडहारों को ढक दिया मृतकों के शरीरों को छिपा दिया घेरे के अंदर सैनिक सेलर्स में छिपे थे उनके यूनिफॉर्म्स फटे हुए उनकी आंखें खोखली, रैशंस टुकड़ों तक सिमट गए कुछ ने कैनिबलिज्म का सहारा लिया लुफ्टवाफे के एयरलिफ्ट असफल रहे ज्यादातर प्लेन्स क्रैश हो गए या मार गिराए गए उनका कीमती कार्गो खो गया हिटलर ने रिलीफ का वादा किया एक फैंटम आर्मी जो कभी नहीं आई पॉलस दुबला और हताश हकीकत का सामना कर रहा था वे बर्बाद थे सोवियत ने खून की गंध पकड़ ली आर्टिलरी ने घेरे में फंसे जर्मनों को दिन रात कुचला उनकी डिफेंसेस को मलबे में बदल दिया सोवियत सैनिक सड़क दर सड़क आगे बढ़े उनकी चीखें ठंड में गूंज रही थीं। 31 जनवरी को पॉलस का हेडक्वार्टर्स, एक बमबारी से उजड़ा डिपार्टमेंट स्टोर शांत हो गया एक सोवियत अधिकारी व्हाइट फ्लैग के नीचे आया शर्तें पेश करते हुए सरेंडर या विनाश पॉलस हिचकिचाया हिटलर ने उसे फील्ड मार्शल बना दिया था एक ऐसा टाइटल जिसके साथ कोई जर्मन कभी सरेंडर नहीं करता लेकिन प्राइड खाली पेट नहीं भर सकता सोवियत टैंक्स को नहीं रोक सकता दो तो फरवरी उन्नीस को यह खत्म हो गया पॉलस ने व्हाइट फ्लैग उठाया इक्यानवे हजार से ज्यादा जर्मन सैनिक दुबले फ्रॉस्ट पराजित कैद में चले गए केवल छह हजार कभी वापस लौटे स्टैलिन की सड़कें जो कभी सोवियत की आशाओं का कब्रिस्तान थीं, अब नाजी के पतन की गवाह थीं। खबर ने दुनिया को इलेक्ट्रिफाई कर दिया हिटलर की अजय सेना गिर गई जर्मन की सुप्रेमेसी का मिथक बर्फ में चकनाचूर हो गया यह सिर्फ एक हार नहीं थी यह एक संकेत था सोवियत ने अबिस से वापसी की साबित कर दिया कि वे न केवल जीवित रह सकते हैं बल्कि जीत भी सकते हैं एलाइज के लिए यह आशा की किरण थी हिटलर के लिए मौत की घंटी स्टेलिनग्राद का पतन नाजी जर्मनी के अंत की शुरुआत था लेकिन यह सब कैसे हुआ और राख से क्या उठेगा विरासत स्टेलिनग्राद की गूंज द लेगेसी एकोज ऑफ स्टालिन स्टेलिनग्राद सिर्फ एक लड़ाई नहीं थी यह एक टर्निंग पॉइंट था जिसने इतिहास को रीशेप किया सोवियत की जीत ने हिटलर की पूर्वी महत्वाकांक्षाओं को तोड़ दिया जर्मनी को पहली बार डिफेंसिव पर मजबूर कर दिया यहां से रेड आर्मी पश्चिम की ओर मार्च करेगी नाजीज को बर्लिन तक खदेड़ेगी कीमत भयानक थी दस लाख से ज्यादा मृत एक शहर धूल में मिला हुआ लेकिन इनाम था अस्तित्व स्टेलिनग्राद ने साबित किया कि सबसे शक्तिशाली तानाशाह भी गिर सकते हैं कि साहस स्टील से ज्यादा टिक सकता है आज यह शहर अब वोल्गोग्राड उस बलिदान का स्मारक है ममाएव कुरगान की मूर्ति मदर रशिया की एक विशाल आकृति उन खेतों पर नजर रखती है जो कभी खून से लथपट थे इसके सबक बने हुए हैं युद्ध क्रूर है दृढ़ता अनमोल है स्टेलिन ने दुनिया को दिखाया कि इंसान क्या सहन कर सकते हैं और उस पर काबू पा सकते हैं यह विद्रोह की कहानी है एक याद दिलाता है कि हमारे सबसे अंधेरे घंटों में भी ज्वार का मोड़ आ सकता है लेकिन स्टेलिन वर्ल्ड वॉर टू की महाकाव्य गाथा का सिर्फ एक अध्याय था जर्मन हारे थे पर खत्म नहीं और एलाइज के पास अपनी लड़ाइयां लड़ने को थीं। कौन सी अन्य टकरावों ने तराजू को झुका दिया क्या डी डे के बीचेस में स्टेलिन के खंडहरों जितने ही रोमांचक रहस्य छिपे हैं या शायद पैसिफिक के आइलैंड वॉर्स ने अपनी जीत की कहानियां छिपाई हैं कहानी खत्म नहीं हुई अभी तो बहुत कुछ बाकी है अभी सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि अगली बार हम नॉर्मेंडी पर धावा बोल रहे हैं जहां एक और ज्वार का मोड़ आया और दुनिया ने फिर से सांस रोकी इसे मिस मत कीजिए इतिहास के सबसे बड़े ड्रामास अभी भी अनफोल्ड हो रहे हैं क्या आप वहां होंगे